अभी तक मैं सोच भी नहीं रही थी, अब वियान 3.5 years का हो रहा है तो ही इज स्पेंडिंग मोर टाइम एट स्कूल, तो अब मैंने स्क्रिप्टें पढ़नी शुरू की है। शिल्पा शेट्टी को कमबैक के लिए है स्क्रिप्ट की तलाश। 2-3 जो मैंने पढ़ी थी इतनी अच्छी नहीं थी, सो इट रियली हैज टू बी अ रिविटिंग फिल्म फॉर मी टू डू, कुछ ऐसा जो मैंने पहले किया नहीं हो। जी हाँ, वियान की मॉम शिल्पा शेट्टी ब्रेक लेने के बाद करना चाहती है बॉलीवुड में कमबैक, और इसके लिए शिल्पा कर रही है किसी दमदार स्क्रिप्ट का इंतजार। मैं कोई कमबैक नहीं करने वाली जैसे लोग कहते हैं। आई जस्ट वांट टू डू समथिंग दैट वुड इंटरेस्ट मी एज एन एक्टर। वेल, शिल्पा ने फिल्म मेकर्स के लिए अपनी वापसी का ऑप्शन खुला छोड़ दिया। अरे अभी तक स्क्रिप्ट नहीं आई तो मैं कैसे और शिल्पा ने ये सब डिटेल्स दी एक इनिशिएटिव पर जो था टू प्रोटेक्ट वुमेन्स हार्ट्स, और इस कैंपेन को सपोर्ट करने शिल्पा आई थी अपने हबी राज कुंद्रा के साथ। You chose this partner. She's your one in 3.6 billion. Protect her heart, okay? all those women out there, more than looking good, I think you should give importance to heart health, and I'm here to take that pledge today. How many have their love marriage? And how many love their wife? So it's not important just to love your wife. You won her heart, now protect her heart. वेल, शिल्पा ने इस इनिशिएटिव को सपोर्ट करने के लिए यहाँ धूप में आधे घंटे की वॉक भी की और फोटोग्राफर्स के लिए पोज भी किया। वी होप कि शिल्पा के फैंस उनके इस इनिशिएटिव को खुलकर सपोर्ट करेंगे।